मैडम जी रुकिए, उधर जाना मना है अभी, वरना जुर्माना लगेगा। ऐसा क्यों? आगे कुछ बुरे एलियंस ने अटैक कर दिए हैं, आप अपना आधार कार्ड दीजिए तो ही जाइएगा। अच्छा, पर मैं तेरा बात क्यों मान लूं? जान बचाना है तो मानिए और लाइक कीजिए। अरे सर आप कहाँ चले? आज तो टैक्स देना ही पड़ेगा। चल हट पागल रोबोट। अरे वो ऐसे ही कैसे चला गया? मैडम जी वो मेरे मालिक हैं और उन्होंने ही एलियंस को बुलाया है। दोस्तों आपको भी देखना है तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।